हेलो बच्चों, आज हम सीखेंगे 20 चॉकलेट नेम हिंदी और इंग्लिश में। चलो बच्चों शुरू करते हैं। देखो बच्चों, ये है मिल्की बार। इसे हिंदी में मिल्की बार चॉकलेट कहते हैं। मिल्की बार दूध से बनी मीठी चॉकलेट होती है। टेस्टी है। देखो प्यारे बच्चों, ये है एक्लेयर्स। इसे हिंदी में एक्लेयर कहते हैं। इसके अंदर क्रीमी चॉकलेट भरी होती है। टेस्टी है। देखो बच्चों, यह है डेयरी मिल्क। इसे हिंदी में डेयरी मिल्क चॉकलेट कहते हैं। यह मीठी क्रीमी चॉकलेट होती है। देखो प्यारे बच्चों, यह है 5 स्टार चॉकलेट। इसे हिंदी में 5 स्टार चॉकलेट कहते हैं। यह ऊपर से सॉफ्ट मिल्क चॉकलेट से ढकी होती है और इसमें अंदर मीठा कारमेल होता है। देखो बच्चों, यह है पर्क। इसे हिंदी में पर्क चॉकलेट कहते हैं। यह मीठी और कुरकुरी चॉकलेट होती है। So good. देखो प्यारे बच्चों, ये है मिल्क चॉकलेट। इसे हिंदी में मिल्क चॉकलेट कहते हैं। ये खाने में बहुत ही सॉफ्ट होती है। देखो बच्चों, ये है किंडर जॉय। इसे हिंदी में किंडर जॉय चॉकलेट कहते हैं। इसमें मिल्क क्रीम के साथ 2 क्रिस्पी वेफर बॉल्स होती हैं। I wanted it. देखो बच्चों, यह है स्नीकर्स। इसे हिंदी में स्निकर चॉकलेट कहते हैं। ये पीनट्स और कारमेल से भरपूर एक स्वादिष्ट चॉकलेट है। देखो प्यारे बच्चों, यह है मंच नट्स। इसे हिंदी में मंच नट्स कहते हैं। ये क्रिस्पी वेफर और ढेर सारी मूंगफली के दानों से बनी होती है। Tasty. देखो बच्चों, यह है नेस्ले क्लासिक। इसे हिंदी में नेस्ले क्लासिक कहते हैं। नेस्ले क्लासिक अपने नरम और क्रीमी टेक्सचर के लिए जानी जाती है। टेस्टी है। देखो बच्चों, ये है बाउंटी। इसे हिंदी में बाउंटी चॉकलेट कहते हैं। ये मीठे नारियल और क्रीमी चॉकलेट का मिक्सचर है। देखो प्यारे बच्चों, ये है गैलेक्सी। इसे हिंदी में गैलेक्सी चॉकलेट कहते हैं। ये कोको से बनी मुंह में घुल जाने वाली चॉकलेट है। टेस्टी है। देखो बच्चों, ये है क्रंच। इसे हिंदी में क्रंच चॉकलेट कहते हैं। ये क्रिस्पी राइस से बनी कुरकुरी चॉकलेट है। देखो बच्चों, ये है मिल्की वे। इसे हिंदी में मिल्की वे चॉकलेट कहते हैं। ये बहुत नरम चॉकलेट है जो खाने में एक रिच टेस्ट देती है। देखो प्यारे बच्चों, ये है ट्विक्स। इसे हिंदी में ट्विक्स चॉकलेट कहते हैं। ट्विक्स एक स्टिकी और टेस्टी चॉकलेट है। देखो बच्चों, यह है माउंट्स। इसे हिंदी में माउंट्स चॉकलेट कहते हैं। यह एक क्रीमी और डिलीशियस चॉकलेट है। देखो बच्चों, यह है बूस्ट। इसे हिंदी में बूस्ट चॉकलेट कहते हैं। यह हमारे शरीर को एनर्जी देती है, इसलिए खिलाड़ी इसको खाना पसंद करते हैं। टेस्टी है। देखो प्यारे बच्चों, यह है मार्स। इसे हिंदी में मार्स चॉकलेट कहते हैं। ये ऊपर से चॉकलेट से बनी होती है और अंदर नरम कैरामल भरा होता है। देखो बच्चों, यह है बटन्स। को हिंदी में बटन चॉकलेट कहते हैं। यह एक बहुत टेस्टी चॉकलेट है जो मुंह में जाते ही मलाई की तरह घुल जाती है। देखो बच्चों, यह है डार्क चॉकलेट। इसे हिंदी में डार्क चॉकलेट कहते हैं। ये बहुत ही डिलीशियस चॉकलेट है जो खाने में एक रिच टेस्ट देती है।